दोस्तों इस तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल देसी टूर डेली को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आपका शुक्रिया। और साथ में बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। काम तो यो खराब है भाई। इदू चिट इदू अधारी अधारी गाल थोड़ी तारी वाली अनेरे अनेरे इदू काले इदू चिट्टाई हाय चक्कू का डाप गई सा तले लावे से कि जे थोड़ी शेर ते नहीं हमनी वो थोड़ी द्राख नहीं मारना। अपने घर में जा रहे हैं
અને રિકॉर्ड કરે था बस हेलो बड़े मजे की और हम लोग रहे हैं, बड़ा मजा आ रहा है। ठंडी हवा है, आंधी चल रही है भाई। हाँ ये आती है लेकिन हमें हवा लग रही है यार। बहुत अच्छा माहौल बन गया है। देखिए कैमरा घुमाइए यार, देखिए तो कितनी आंधी चल रही है और हवा की तेजी देखिए। ये दुकानदार देखिए, माहौल देखिए, चौक की तरफ देखिए। आपकी आंखें नहीं खोल रही।